is stopping each and every industry to grow. Okay. So it's 12 p.m. now. So, sir, can we start now? Sir, it's 10. Am I audible? Yes. Okay, so it's 12 p.m. now. So, can we start the session now? Okay. So, good morning to one and all present here, as we all have gathered here virtually, of course. I know we are looking forward to what this motivational lecture hold for us. For this, I would like to invite our Dean, Dr. Anand Bethapuri, for his blessings. Greetings to all the respected faculty members and today's guest, Dr. Ashu Jain, and today's event coordinator, Dr. Deepti Kiran ma'am, and all the faculty members and my dear students. So today, we have invited Dr. Ashu Jain to give you a motivational lecture. So before he addresses, let me share some of my one or two experiences which motivated me to become a doctorate and also to become a professor. Actually, I did my engineering. After my engineering, I have a question mark whether to go for a M.Tech or a job or what to do. Then I happened to see one Hindustan Zinc Limited HR manager in Visakhapatnam. He was the head of the Hindustan Zinc Limited. And I have seen for my job purpose, my father and myself went to Visakhapatnam and I met him. I have seen his office. I have seen his office, the way, you know, it was totally air conditioned. And he has a lot of employees, he's taking care. So how he's managing employees. Then I was motivated by his, you know, stature, that means the position. Then I thought, why don't I become a manager? You know, then I wrote ISET examination, you know, Andhra Pradesh. Then I got some 300 rank and I joined for MBA program. So it's okay. After that one, after my MBA program, I qualified UGC NET and JRF and I got UGC marketing management highest marks. And I started my journey as a teaching. So before that, I was in Delhi for UPSC examinations. For about 6 months, I was in JNU, Jawaharlal Nehru University. But, you know, in the short duration of time, I couldn't get it. You know, in the prelims, UPSC prelims. Then I had a strong determination. So because I couldn't get a UPSC exam, at least I should become a doctorate. That was my dream. Believe me, I joined Andhra University as a research scholar, but because the guide couldn't support, and again I shifted after 1 year to Acharya Nagarjuna University. There also, I got an issue, he's not supporting my PhD. Then I shifted to Rayalaseema University. So for the sake of to get my doctorate, I spent 20 years for my doctorate. It is not just 1 year, 2 years. So this is what I say, if you have a strong determination in life, definitely we can achieve it. For the sake of determination, we need to visit some places, we need to meet some people, we need to watch some, maybe, you know, YouTube or it may be some other thing. So that will definitely motivate us to become a, to realize our self-actualization needs. So I believe that today's lecture by Dr. Ashu Jain will definitely help us to motivate and to dream ourselves for a bigger heights, bigger goals. So I welcome formally Dr. Ashu Jain. So you are welcome so much to our department for IBS anytime. Whenever you come to Dehradun, please come to us. Please share your experiences. We definitely have a long-term relationship with you. So wish you all the best. Thank you all.
Thank you, Dr. Anand. Thank you very much. Thank you, Diti ma'am. Yes, sir. मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग लगनी चाहिए। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद है नहीं, सारी कोशिश है कि सूरत बदलनी चाहिए, हो कहीं भी आग लेकिन आग लगनी चाहिए। गुड आफ्टरनून ऑल डियर स्टूडेंट्स, गुड आफ्टरनून। I expect audience to shout out good afternoon at high pitch. Good afternoon all. Good afternoon, sir. All are doing well and I wish all the best to each one of you in your future. I'm Dr. Ashu Jain. First of all, I would like to congratulate each one of you that you have taken admission into a prestigious institute in a reputed university, that is ICFAI University, Dehradun. It's a 25-acre green campus, quality teaching, case study-based learning, excellent placements, and the biggest thing is the vision and mission of the university. I hope you must all must be knowing that the Vice Chancellor of ICFAI University, he always states that we at ICFAI believe that it is knowledge, it is discipline that will give you required competence and skills to harness the opportunities and scale greater heights. और आने वाले दो सालों में, in next 2 years, Dr. Anand से जब आप marketing strategies सीखेंगे, Dr. Saxena से जब entrepreneurship skills आप सीखेंगे, Dr. Joshi से life skills सीखेंगे, और इसी तरह से ICFAI University के जितने भी रिनाउंड टीचर्स हैं, उन सभी टीचर्स से जब आप फैकल्टी मेंबर्स से जब आप एक एक करके मैनेजमेंट के, मार्केटिंग के, फाइनेंस के, एचआर के, आईटी के, और जो भी आपकी स्पेशलाइजेशन है, जो भी आपका स्किल सेट है, उससे रिलेटेड स्किल जब आप लर्न करेंगे तो डेफिनेटली आफ्टर 2 years यू विल बी अ न्यू ह्यूमन बींग। आई एम श्योर अबाउट दैट। कैन वी हैव अ बिग राउंड ऑफ क्लैप फॉर ICFAI यूनिवर्सिटी, फॉर द डीन, फॉर ऑल द फैकल्टी मेंबर्स, प्लीज। A big round of applause for your parents, for the God, for all those people who have played wonderful role in your life, please. And clapping should not be stopped because this time you have to clap for yourself. Please, please, please. The most important person in your life is you. So today I will be talking about two important things which play a vital role in our life, that is attitude. Second thing is professionalism. These are very, very am I audible? I think there was some technical glitch. Am I audible? Yes, sir. Okay. Yes, sir. I will continue. There are two important things which will play a vital role in your life. That is, first is attitude and second is professionalism. और आज का जो लेक्चर मैं रखूंगा, ये 1 आवर का जो टाइम स्लॉट मुझे दिया गया है, इसमें मैं कोई बहुत ज्यादा मोटिवेशनल थ्योरीज या बहुत ज्यादा थियोरटिकल बैकग्राउंड, जो बुकिश नॉलेज हमारी है, ऑलरेडी आप 2 साल में बहुत कुछ गेन करेंगे, आज मैं सिंपल बहुत ही बेसिक कुछ स्टोरीज आपके सामने रखूंगा। तो स्टोरीज की हेल्प से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि लाइफ में एटीट्यूड और प्रोफेशनलिज्म किस तरह से एक रोल प्ले करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं एक छोटी सी स्टोरी लेकर आऊंगा, एक एलिफेंट की स्टोरी। आप सबने आई एम श्योर एलिफेंट देखा होगा। एलिफेंट की कहानी, ये जो हमारा पूरा सीन है, ये स्टोरी है। इस स्टोरी में मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूंगा कि जब एलिफेंट, हाथी, इस दुनिया में बर्थ लेता है, पैदा होता है, एक हाथी का बच्चा, एक छोटा सा बच्चा होता है जो बहुत बहुत ही कमजोर होता है, उसके अंदर बहुत ज्यादा ताकत नहीं होती, तो एलिफेंट का जो केयर टेकर होता है, हिंदी में उसे महावत के नाम से जाना जाता है, तो वो जो महावत है वो उस हाथी के बच्चे को पैदा होते ही लोहे की मोटी मोटी जंजीरों से बांध कर रखता है। माय डियर स्टूडेंट्स, लिसन मी केयरफुली, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग आई एम गोइंग टू टेल यू। लोहे की मोटी मोटी जंजीरों के साथ वो हाथी के बच्चे को बांध कर रखता है। वो हाथी का बच्चा हर एक लिविंग बींग की तरह, जैसे कि हर लिविंग बींग चाहता है, चाहे वो ह्यूमन बींग्स हो, चाहे वो एनिमल्स हो, कि हम फ्रीडम के साथ भाग सके, दौड़ सके, कहीं पे भी आ जा सके, वो हाथी का बच्चा कई सालों तक बहुत ज्यादा प्रयास करता है, मेहनत करता है।
वो 10 बार 100 बार 1000 बार 10,000 बार ये कोशिश करते हैं कि मेरे पैर में जो ये लोहे की जंजीरें बंधी हुई है मैं इन्हें तोड़ दूं और कहीं भाग जाऊं। हजारों बार कोशिश करने के बाद भी वो उन लोहे की मोटी मोटी जंजीरों को नहीं तोड़ पाता क्योंकि उसके अंदर ताकत बहुत कम है और लोहे की जंजीरें बहुत मजबूत है। अब कहानी का दूसरा पिक्चर लेते हैं, दूसरी साइड लेते हैं। वो हाथी का बच्चा जब अब एक अडल्ट हाथी बन जाता है, संपूर्ण हाथी बन जाता है, जिसके पास अपने बचपन के कंपैरेटिवली 1000 गुना ज्यादा ताकत है, वो महावत, वो केयर टेकर, एलिफेंट का जो केयर टेकर है, वो उसे पतली पतली, इतनी पतली रेशम की रस्सियों से बांध कर रखते हैं, रेशम की रस्सियों से, जो एक झटका मारते ही मुलायम रस्सियां टूट सकती है। लेकिन वो हाथी जीवन भर वहीं बंधा खड़ा रहता है। जानते हैं क्यों? मेरे ख्याल से काफी स्टूडेंट्स के मैं चेहरे देख पा रहा हूं, वो काफी हद तक आइडिया लगा पाया कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। वो हाथी जब उसके पास 1000 गुना ज्यादा ताकत है और पतली पतली रेशम की रस्सियां है जिसे वो एक झटके में तोड़ सकता है, वो उसे नहीं तोड़ता क्योंकि बचपन में जब उसने 1000, 10,000, 20,000 बार प्रयास किया अपने पैर में कोई चीज जो बंधी हुई है उसको तोड़ने का और वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया, अब वो हाथी कोशिश करना ही बंद कर देता है क्योंकि उसके ब्रेन की कंडीशन इस तरह, कंडीशनिंग इस तरह से हो गई है कि मेरे पैर में एक चीज बंधी हुई है और मैं चाहकर भी उसे तोड़ नहीं सकता। माय डियर स्टूडेंट्स, मैं ये बात यहां पर क्यों मेंशन कर रहा हूं, ये स्टोरी, हम ह्यूमन बींग्स काफी हद तक इस स्टोरी के साथ रिलेटेड होते हैं, खासतौर पे इंडिया कंट्री के अंदर अगर पर्टिकुलरली हम बात करें। मैं बहुत सारे इंडिया के अलग अलग पार्ट्स में, अलग अलग यूनिवर्सिटीज, अलग अलग स्कूल्स, अलग अलग कॉलेजेस, गवर्नमेंट स्कूल, अंडर प्रिविलेज, प्रिविलेज, हर तरह के स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्शन करता हूँ, हर लेवल पे, स्कूल लेवल से लेकर यूनिवर्सिटी लेवल पे। तो अलग अलग लोगों से मुझे, अलग अलग स्टूडेंट्स से अलग अलग तरह के फीडबैक मिलते हैं। जब मैं उन्हें ये स्टोरी, हाथी वाली, एलिफेंट वाली स्टोरी नरेट करता हूं, तो उनमें से काफी स्टूडेंट्स का ये कहना होता है, सर हम तो विलेज एरिया से बिलोंग करते हैं, हम तो लाइफ में कुछ कर ही नहीं सकते। मैं ये क्या बताना चाह रहा हूं, हम अपने ब्रेन पर वो जो एलिफेंट वाली कंडीशनिंग है ना, यानी कि लिमिटेशंस है जो हम हावी रखते हैं, उनके बारे में मैं बता रहा हूं। बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत मोटिवेट किया लेकिन हमारा जो फैमिली का फाइनेंशियल बैकग्राउंड है वो बहुत रिच नहीं है। हम बहुत ही बेसिक, बहुत ही फाइनेंशियली अनस्टेबल फैमिली से बिलोंग करते हैं, हम लाइफ में कुछ नहीं कर सकते। माय डियर फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट बात तब हुई, आज से 4 साल पहले मैं एक दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल के अंदर 6th, 7th, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th इस प्राइमरी और सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी लेवल के स्टूडेंट्स का ऐसा ही एक लेक्चर डिलीवर कर रहा था। वहां पर एक 6th क्लास की लड़की हाथ खड़ा करके मुझसे एक सवाल पूछती है, क्वेश्चन पुट अप करती है, सर एक पूछना चाह रही हूं, मैं तो एक लड़की हूं, मैं दुनिया में क्या कर सकती हूं, मैं मेल और फीमेल, और अगर 21st सेंचुरी में इंडिया जैसी एक अंडर, एक डेवलपिंग कंट्री के अंदर आज भी अगर एक जेंडर खड़ा होकर ये क्वेश्चन पुट अप करता है कि सर मैं तो चूंकि पर्टिकुलरली इस जेंडर से बिलोंग करता हूं या करती हूं तो मैं लाइफ में कुछ नहीं कर सकती, तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है हम लोगों के लिए। तो हमें यहां पर समझना होगा, इन स्पाइट ऑफ जेंडर, वट एवर यू बिलोंग टू, इन स्पाइट ऑफ कास्ट, इन स्पाइट ऑफ रूरल और अर्बन बैकग्राउंड, इन स्पाइट ऑफ पुअर, मिडिल क्लास और रिच फैमिली, इन स्पाइट ऑफ ऑल दिस डेमोग्राफिक और अदर काइंड ऑफ क्राइटेरियाज, हमें सिर्फ एक बात याद रखनी होगी कि अगर हम पॉजिटिव एटीट्यूड रख सकते हैं तो हम लाइफ में सक्सेसफुल हो सकते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने अभी गर्ल्स की स्टोरी को थोड़ा सा मेंशन किया, एक और स्टोरी मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। ये स्टोरी एक विलेज की स्टोरी है, गांव की एक कहानी है जिसमें 3 करेक्टर है। पहला करेक्टर है एक पुअर फार्मर, दूसरा करेक्टर इस स्टोरी का रहेगा उस फार्मर की 18-20 साल की एक बेटी, और तीसरा करेक्टर है उस गांव में एक साहूकार। साहूकार अल्टीमेटली मीन्स द पर्सन हु लेंड्स मनी टू द पुअर फार्मर्स एट हाई इंटरेस्ट रेट। ही इज काइंड ऑफ पर्सन जो अमिताभ बच्चन की 1980s की फिल्म में अमरीश पुरी जी के किरदार में आया करते थे, काइंड ऑफ दैट पर्सन। तो यहाँ पर ये स्टोरी कुछ इस तरह से शुरू होती है कि कुछ साल पहले उस किसान ने साहूकार से कुछ अमाउंट का लोन लिया था। कुछ साल बीतते हैं, साहूकार किसान की झोपड़ी में एक दिन आता है और कहता है कि किसान भाई, तुमने कुछ साल पहले मुझसे कुछ पैसे उधार लिए थे ब्याज पर, आज उन पैसों को चुकाने का वक्त आ गया है, मुझे वो पैसे वापिस दे दो। किसान कहता है, माई बाप आप जानते हैं पिछले कुछ सालों से हमारे यहाँ बारिश नहीं हो रही है, कोई फसल नहीं हो पाई, तो सॉरी मैं अभी आपका लोन नहीं चुका पाऊंगा।
साहूकार कहते हैं देखिए इस कागज पर तुम्हारा अंगूठा लगा हुआ है, तुमने वादा किया हुआ है कि मैं इस तारीख को पैसे चुका दूंगा, मुझे तो अपने पैसे वापस चाहिए। किसान कहते हैं मेरे पास पैसे नहीं है। तो साहूकार कहते हैं एक काम करते हैं, अगर तुम पैसे नहीं चुका सकते तो अपनी बेटी के साथ मेरी शादी कर दो। किसान गुस्से में चिल्लाता है और बोलता है ऐसा कैसे हो सकता है, मैं अपनी 18 साल की बेटी की शादी एक 70 साल के बूढ़े इंसान के साथ करके उसका भविष्य खराब नहीं कर सकता, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। तो अब ऐसे में साहूकार कहता है कि भैया या तो पैसा दो या शादी करो, एक काम तो करना पड़ेगा। अब स्टूडेंट्स गांवों में के अंदर सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट कोर्ट ये सब चीज नहीं होती है, इस स्टोरी के अंदर वो पंचायत के अंदर जाते हैं जहां पर बहुत सारे पंच लोग बैठे होते हैं और वो दोनों पक्षों की बात सुनने के बाद ये फैसला करते हैं कि किसान भाई देखो तुम सही कह रहे हो, तुम अपनी बेटी की शादी इस बूढ़े इंसान के साथ करके उसका भविष्य बर्बाद नहीं कर सकते। लेकिन दूसरी तरफ साहूकार का भी सही कहना है कि तुमने वादा किया था कि इस तारीख को पैसे चुकाए जाएंगे तो तुम्हारा पैसा देना तो बनता है। अब जिंदगी में मैं एक सेकंड के लिए पॉज ले रहा हूं स्टोरी में, जिंदगी में जब गलत और सही में फैसला लेना हो तो बहुत बड़ी बात नहीं है फैसला लेना, लेकिन जब कम सही और ज्यादा सही में से किसी एक को चूज करना हो कि कौन सा ज्यादा सही है और कौन सा कम सही, फैसला लेना बहुत मुश्किल होता है। तो ऐसे में जैसे कि हम लोग नॉर्मली बिलीव करते हैं लक इज द बिगेस्ट फैक्टर, बहुत से आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो इस चीज में शायद बिलीव करते हो शायद, तो ऐसे में वहां पर भी पंचायत क्या करती है, लड़की की किस्मत का फैसला लड़की के ऊपर छोड़ती है। वो कहते हैं देखते हैं तुम्हारी किस्मत में क्या है, एक गेम खेली जाएगी। एक गेम प्ले करते हैं, एक खेत के अंदर जाते हैं जहां पर बहुत सारे ब्लैक और व्हाइट कलर के पत्थर के टुकड़े स्टोन्स वहां पर रखे हैं काले और सफेद रंग के, और गेम क्या प्लान की जाती है कि साहूकार दो अलग अलग कलर्स के यानी कि एक व्हाइट कलर का और एक ब्लैक कलर का स्टोन अपने दोनों हाथों में वन वन ईच पिक करेगा बिना किसी बेटी के सामने रखेगा, और किसान की बेटी उनमें से कोई एक हाथ चूज करेगी। अगर उस बेटी की किस्मत अच्छी हुई और उसने वो हाथ चूज किया जिसमें व्हाइट कलर का स्टोन है सफेद रंग का पत्थर का टुकड़ा है, तो ना तो बेटी को शादी करने की जरूरत है और ना ही किसान को साहूकार का लोन चुकाने की जरूरत है। लेकिन कहीं बेटी की और किसान की किस्मत खराब हुई, बैड लक, और अगर उसने वो हाथ चूज किया जिसमें स्टोन का टुकड़ा है, तो बेटी को पंचायत के को अगर मैं जो करेक्टर है क्रूर पर्वती का जो इंसान है वो वहां पर सबकी नजरें बचाता हुआ दोनों हाथों में काले रंग का पत्थर का टुकड़ा पिक कर लेता है। किसान जो कभी किसी आपकी ही तरह एक फाइन वाली उसकी पारखी नजरों ने ये देखा कि साहूकार ने दोनों हाथों में काले रंग का पत्थर का टुकड़ा चूज किया है। अब ऐसे में अगर हम में से कोई अगर उस लड़की की जगह पर होता, उसके प्लेस पर होता, तो शायद अगर मैं अपनी बात करूं, अगर मैं उस किसान की बेटी होता इस समय, तो मैं उस समय अचानक से पंचायत के सामने चिल्लाता और कहता कि देखिए साहूकार कितना बड़ा चीटर है, उसने दोनों हाथों में काले रंग का पत्थर का टुकड़ा लिया। बट माय डियर फ्रेंड्स, क्या इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो पाती? नहीं, क्योंकि साहूकार 100 बहाने बना सकता था, आई एम सॉरी गलती से मैं लिया, मुझे दिखा नहीं, ये वो एंड सो मेनी रीजंस। अब ऐसे में यहाँ पर पॉजिटिव एटीट्यूड जिसके बारे में मैं काफी देर से बात कर रहा हूं, वो लड़की जो वो किसान की जो बेटी है वो अपना पॉजिटिव एटीट्यूड यहाँ पर शो करती है। वो क्या करती है, साहूकार के पास जाती है, पता है कि वो कोई भी हाथ चूज करेगी काले रंग का पत्थर का टुकड़ा ही चूज होगा, तो वो एक हाथ साहूकार के एक हाथ के नीचे अपना हाथ रखती है, पत्थर का टुकड़ा अपने हाथ में लेती है और अचानक से उसे नीचे गिरा के चिल्लाती है, ओ माय गॉड डियर फादर, आई एम सो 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 अनलकी फॉर यू, बचपन से आपके लिए गरीबी और मुसीबत का कारण बनती रही और आज जब एक पत्थर के टुकड़े से हम दोनों की किस्मत का फैसला होना, उस छोटे से पत्थर के टुकड़े को मैं नहीं संभाल पाई, I'm sorry, my dear father. तो अब ऐसे में सभी लोग कंफ्यूज है कि ये कैसे पता किया जाए इस बड़े खेत के अंदर जहां पर सैकड़ों पत्थर के टुकड़े हैं कि किसान की बेटी ने कौन से कलर का पत्थर का टुकड़ा चूज किया था। अब किसान की बेटी यहां पर इंटरप्ट करती है और कहती है एक मिनट रुकिए, हम एक काम करते हैं, साहूकार का दूसरा हाथ चेक करते हैं, अगर उसके हाथ में सफेद रंग का पत्थर का टुकड़ा हुआ तो यानी कि मैंने काले रंग का पत्थर का टुकड़ा चूज किया था, और कहीं अगर उसके हाथ में काला पत्थर है तो यानी कि मैंने सफेद रंग का पत्थर चूज किया था। हम सब अच्छे से जानते हैं
साहूकार के दूसरे हाथ में भी काले रंग का ही पत्थर है और ऐसे में यहाँ पर ना तो बेटी को शादी करने की जरूरत होती और ना ही किसान को आगे कोई पैसा चुकाने की नौबत आती। सिंपल सी एक स्टोरी जिससे मैं ये बताना चाह रहा हूं कि पॉजिटिव एटीट्यूड का हमारी लाइफ में बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ा रोल है। लाइफ में बहुत सारे ऐसे सर्कमस्टांसिस आते हैं जब हम या तो बहुत ज्यादा लो फील करते हैं। अब अगर सपोज मैं मोटिवेशन की कुछ बातें कर रहा हूँ, एक घंटे के लेक्चर के बाद आपको हो सकता है थोड़ा सा अच्छा महसूस हो, लेकिन बहुत बार लाइफ में ऐसी टफ सिचुएशंस आ जाती है जब हम बहुत ज्यादा लो कॉन्फिडेंट फील करते हैं, हमें लगता है कि वी आर नथिंग। और इसके अपोजिट कई बार ऐसी भी सिचुएशंस आती है कि जहां पर हम ओनली वन बन जाते हैं, हमें लगता है दैट आई एम द ओनली किंग। ये दोनों ही सिचुएशंस एक स्टूडेंट लाइफ में, एक ह्यूमन बींग की लाइफ में बहुत डेंजरस है और मेरे साथ भी ऐसे दोनों ही सिचुएशंस बहुत बार आती है। तो मैं अपने सिर्फ कॉमन एक्सपीरियंसेस आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, कोई बहुत ज्यादा थियोरेटिकल बैकग्राउंड मैं यहाँ पर कवर अप नहीं कर रहा हूँ मोटिवेशन या लीडरशिप के बारे में। और मुझे उम्मीद है कि इन स्टोरीज से ही एक स्टूडेंट के अंदर भी अगर 1% भी एक पॉजिटिव चेंज आता है तो मुझे लगेगा कि शायद मेरे इस लेक्चर का जो अल्टीमेट पर्पज है वो मैं फुलफिल कर पाया। तो यहाँ पर जो मैंने दो सिचुएशन बताई कि जहां पर एक बार सिचुएशन होती है जहां पर हम बहुत लो कॉन्फिडेंट फील करते हैं, मेरे साथ अगर कभी इस तरह की सिचुएशंस आते हैं तो बहुत सारे मोटिवेशन के एग्जांपल्स के अलावा उनमें सबसे बड़ा जो एग्जांपल मैं अक्सर याद करता हूं महात्मा गांधी जी का। 1893 विंटर सीजन साउथ अफ्रीका, जब महात्मा गांधी जी को कोई जानता भी नहीं था और वो इंडिया के इस इंडिपेंडेंस जो फ्रीडम से लेकर जो जो भी इस तरह के जो भी आंदोलन थे इनसे किसी दूर दूर तक इससे संबंधित भी नहीं थे, 1893 में साउथ अफ्रीका के अंदर उन्होंने एक ट्रेन का फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट का एक टिकट परचेस किया और ट्रेन को बोर्ड किया। थोड़ी ही देर में उस ट्रेन के अंदर कुछ ब्रिटिश, कुछ यूरोपियन और कुछ फॉरेन कंट्रीज के यंग चैंप्स वहां पर चढ़ते हैं और वो जब ये नोटिस करते हैं कि एक इंडियन फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट के अंदर ट्रेवल कर रहा है, वो अगले प्लेटफॉर्म पर गांधी जी को लात से धक्का मारते हुए नीचे गिराते हैं प्लेटफॉर्म पर और एक बात बोलते हैं, डॉग्स एंड इंडियंस आर नॉट अलाउड। गांधी जी काफी देर उस सर्दी के मौसम में काफी देर उस प्लेटफॉर्म पर बैठे रहते हैं और सोचते हैं कि एक ऐसा देश जो इन कोर्नर से रिलेट नहीं करता, वहां फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट की टिकट होने के बावजूद मुझे इंडियन होने की वजह से डॉग से नीचे की कैटेगरी का टैग देते हुए मुझे ट्रेन धक्का मारकर निकाल दिया गया। वो रेजोल्यूशन लेते हैं, एक ऐसा दिन लाऊंगा जब इस पूरी की पूरी अंग्रेज कम्युनिटी को अपने पूरे के पूरे देश से बाहर करूंगा। माय डियर फ्रेंड्स, गांधी जी, नेहरू जी, बाल लाल पाल, भगत सिंह, आजाद जी और ऐसे हजारों लाखों फ्रीडम फाइटर्स का ये परिणाम था, उनके स्ट्रगल का ये रिजल्ट था कि 1947 में हम इंडिपेंडेंस हो पाए, हमें इंडिपेंडेंस मिली और इंडिया एक इंडिपेंडेंट कंट्री बन पाया। जब एक छोटा सा रेजोल्यूशन पूरे वर्ल्ड की ज्योग्राफी हिस्ट्री के अंदर इतना बड़ा चेंज ला सकता है, तो आप जितने भी स्टूडेंट्स मुझे मेरी बात को सुन रहे हैं, ईच वन ऑफ यू हैव दैट टैलेंट, दैट स्टेमिना कि आप अपनी लाइफ में बहुत बड़े काम कर सकते हैं जो ना सिर्फ आपके लिए, अपनी फैमिली के लिए, आपकी सोसाइटी के लिए, बल्कि पूरी कंट्री और हो सकता है पूरे वर्ल्ड और पूरी ह्यूमैनिटी के लिए बहुत बड़े चेंजेस ला सके। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि बहुत ज्यादा, जैसे कि लो कॉन्फिडेंस के साथ कई बार हम बहुत ज्यादा हाई पिच ऑफ कॉन्फिडेंस पे होते हैं जब हमें लगता है आई एम द ओनली वन, ये भी बहुत एक डेंजरस सिचुएशन होती है। और आजकल के यूथ के साथ कई बार ऐसी सिचुएशन जब आ जाती है तो उन्हें बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में जब मेरे साथ कुछ इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो मैं एक छोटी सी बात याद करता हूँ और मेरा ब्रेन उसी समय बहुत ही रिलैक्स हो जाता है कि यूनिवर्स के अंदर इतनी ज्यादा गैलेक्सीज है, इतनी सैकड़ों हजारों शायद मिलियंस ऑफ गैलेक्सीज है, जिसमें एक गैलेक्सी है मिल्की वे गैलेक्सी। उस मिल्की वे गैलेक्सी के करोड़ ऑफ स्टार, एक स्टार सन, उस सन के 8 planets, एक प्लैनेट अर्थ, उस अर्थ के एक कॉन्टिनेंट एशिया की कंट्री के एक स्टेट के एक सिटी के कॉलेज के एक छोटे से होल का एक छोटा सा हिस्सा है हम, कितने छोटे हैं हम। यहाँ पर मेरा पर्पस ये कहना बिल्कुल नहीं है कि दोनों बातों को मैं कॉन्ट्राडिक्ट करना चाह रहा हूं, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं कि आप अपने आप में पूरा ब्रह्मांड, पूरा यूनिवर्स है, लेकिन अपनी पॉजिटिविटी को, अपनी थॉट्स को, अपने एटीट्यूड को एक पॉजिटिव डायरेक्शन दे रखना हमेशा के लिए आपके लिए बहुत जरूरी है। एक बात कही जाती है, खुद को जला दे तभी रोशनी मिलेगी तुझे, वरना क्या पता इन अंधेरों में रखा क्या है। तू हंसे तो दुनिया हंसे, वरना अकेले मुस्कुराने में रखा क्या है। पानी है जब मंजिल तुझे, तो रास्ते की मुश्किलों में रखा क्या है।
बनना है तो सूरज बन, कोई और सितारा बनने में रखा क्या है। यहां पर एक छोटी सी एक और मैं बात आपसे डिस्कस करना चाहूंगा, आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। शशांक, आई कैन सी यू ऑन द स्क्रीन, कैन यू प्लीज, आई रिक्वेस्ट यू, कैन यू प्लीज अनम्यूट योर माइक, आई वॉन्ट टू आस्क अ सिंपल क्वेश्चन, इफ यू कैन आंसर। शशांक, कैन यू हेयर मी? यस सर। Yeah, Shashank, which background you belong to? Basically, science, commerce, humanities, which background? The commerce. Shashank, your mic is unmuted. Kindly unmute your mic, please. Sir, commerce background. Okay, commerce background. Okay, it's fine. एक छोटी सी बात यहाँ पर शशांक मैं आप सब स्टूडेंट्स के साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। जब मैं बहुत छोटा था, अप्रोक्सीमेटली 7, 8, 9, 10 ईयर्स, उस समय मैं न्यूज़पेपर में ये देखा करता था अक्सर कि जापान, चाइना, कोरिया, इन कंट्रीज के टेक्नोलॉजिकल जो इक्विपमेंट्स है वो मुझे बहुत उस समय अट्रैक्ट करते थे, फैसिनेट करते थे कि यहाँ पर टेक्नोलॉजी इतने एडवांस लेवल पर है तो हम इंडियंस ऐसा क्यों नहीं कर सकते हैं, और ये चीज हमारी लाइफ से कैसे रिलेटेड है। तो उस समय मैंने एक छोटी सी, आने वाले सालों में मैंने एक छोटी सी बात यहाँ पर इंटरप्रेट करी, एनालाइज किया, जो मैं एग्जांपल आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। चाइना की बात करें, जापान कंट्री की बात करें, साउथ कोरिया की बात करें, यहाँ पर जो ट्रेन्स है, ट्रेन्स रेल की मैं बात कर रहा हूँ, रेलगाड़ी, ट्रेन्स की बात करें तो यहाँ पर जो ट्रेन्स की स्पीड है अप्रोक्सीमेटली 300 किलोमीटर पर आवर, 320, 350, 360 and 400 किलोमीटर पर आवर, इट इज वेरी कॉमन इन दीज कंट्रीज। अगर उसके अपोजिट मैं, अगर उसके कॉन्ट्रडिक्टी इंडिया की बात करूं, इंडियन कंटेक्स्ट में बात करूं, तो यहां पर जो ट्रेन की स्पीड है 120, 130, 140, 150 एट द मैक्स। यहां पर मैं ये कहीं किसी भी तरह से ये इंडिकेशन नहीं देना चाह रहा हूं कि इंडियन रेलवे का जो इतना बड़ा नेटवर्क है मैं उसको किसी भी तरह से कम या ज्यादा बताना चाह रहा हूं। मैं स्टोरी से एक छोटी सी बात बताना चाह रहा हूं, तो मैं स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो स्टोरी का मैं मैसेज देना चाह रहा हूं अपने आप को उस स्टोरी के मैसेज तक ही लिमिटेड रखिएगा, बात को इधर उधर मत लेकर जाइएगा। अब मैंने इसके बारे में थोड़ा सा, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के जो स्टूडेंट्स हैं मैं अक्सर उनसे बात करता रहता हूं, तो मैंने उन स्टूडेंट से काफी टाइम तक उनसे इस बारे में डिस्कशन किया कि ऐसे क्या रीजंस है कि इंडियन ट्रेन्स की स्पीड चाइना, जापान, कोरिया, इन कंट्रीज की तरह 300, 350, 400 किलोमीटर पर आवर्स तक क्यों नहीं क्रॉस कर सकती, इसका क्या रीजन है। काफी सारे इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स ने अपनी अपनी नॉलेज, अपनी अपनी कैपेबिलिटी के हिसाब से मुझे बहुत सारे रीजंस नरेट करे, सर ट्रैक्स रीजन है, इंजन की प्रॉब्लम है, ये है वो है, सो मेनी रीजंस। मुझे जो अपने बिहाफ पे, अपने ब्रेन से, आई एम नॉट फ्रॉम इंजीनियरिंग बैकग्राउंड, बट जो मेरी जनरल नॉलेज है थोड़ी बहुत, उसके बेसिस पे जब मैं इस रीजन को इंटरप्रेट कर पाया तो मुझे क्या पता लगा, आप लोग इस बात पे गौर करिएगा, अगर जितने भी ये डेवलप्ड कंट्रीज जिनका मैंने नाम लिया, अगर आप इनकी ट्रेन्स की पिक्चर देखे, या अगर कभी इन कंट्रीज में आपने विजिट किया हो या विजिट करने का मौका मिले, अगर लाइव आप इन ट्रेन्स को देखे, इन ट्रेन्स की जो पोजीशन है, जो शेप है, जो बॉडी है, वो आगे से टेपर्ड होती है एरोप्लेन की नोज की तरह, लाइक दिस। आई होप यू ऑल मस्ट बी एग्री, अगर आपने कभी ऐसी पिक्चर्स नहीं देखी है तो गूगल करके देखिएगा, इन ट्रेन्स की पोजिशन आगे से जो एरोप्लेन की जो नोज होती है उसकी तरह टेपर्ड होती है, ताकि सामने से जो एयर की रेजिस्टेंस हो उसको क्रॉस किया जा सके। होता क्या है कि इन कंट्रीज की जो ट्रेन है वो अप्रोक्सीमेटली 250-300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड के लिए डिजाइन की जाती है, और जब फिजिक्स के अंदर एक्सीलरेशन वेलोसिटी के जब हम बेसिक रूल्स पढ़ते हैं, तो वो ट्रेन के साथ जब सामने से आ रही एयर रेजिस्ट करती है, उस शेप की वजह से वो एयर उसको पास करती है, सरपास करके पीछे की तरफ पास करती है, और उस ट्रेन की स्पीड को बजाय ब्रेक लगाने के, उसको रोकने की बजाय उसकी स्पीड को और ज्यादा इंक्रीज करके 350-400 किलोमीटर पर आवर को पॉसिबल पाती है। दूसरी तरफ अगर मैं इंडियन पिक्चर्स की बॉडी देखता हूं, उन इंडियन जो ट्रेन्स है उनकी बॉडी देखता हूं, आगे से जो उनकी शेप रहती है वो बिल्कुल फ्लैट रहती है। वो ट्रेन्स डिजाइन की गई है, मान लीजिए 150, 170, 180, 200 किलोमीटर पर आवर्स के लिए, तो वो फ्लैट शेप होने की वजह से जब सामने से एयर का रेजिस्टेंस होता है, वो एयर उस स्पीड को ब्रेक लगाती है, और वो 200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड की ट्रेन एयर रेजिस्टेंस की वजह से 150, 160, 140 इस किलोमीटर की स्पीड तक लिमिटेड रह जाती है। सर, ये मोटिवेशन लेक्चर के अंदर हम इंजीनियरिंग के फंडामेंटल क्यों सीख रहे हैं? बहुत ही छोटी सी बात आपको यहां पर एक मैसेज देना चाह रहा हूं, लाइफ भी उन्हीं ट्रेन्स की तरह है।
अगर आप उन कंट्रीज की ट्रेन की तरह थोड़ा सा अपने लाइफ में एक झुका हुआ एटीट्यूड, यहां पर झुके हुए एटीट्यूड का गलत मतलब ना लिया जाए, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट, अपनी सेल्फ एस्टीम को कॉम्प्रोमाइज करने की मैं बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन अपने हाईएस्ट ऑफ द जो ईगो के फैक्टर्स अक्सर हमारे रिलेशनशिप में, हमारे प्रोफेशनल रिलेशन में हमारे सामने आ जाते हैं, मैं उनको कवर अप करने की बात कह रहा हूं कि अगर हम यहां पर थोड़ा सा उन ट्रेन की तरह बेंटेड थोड़ी सी अपनी इमेज रखते हैं, यानी कि अपने एटीट्यूड को थोड़ा सा झुका कर रखते हैं, अपने एल्डर्स, अपने पेरेंट्स, अपने टीचर्स के लिए पॉजिटिव एटीट्यूड रखते हैं, तो वो जो लाइफ में ट्रबल्स नाम की एयर आएगी ना, क्योंकि लाइफ में देखिए ट्रबल्स तो मुश्किलें, स्ट्रगल्स ये सब आता रहेगा, तो वो जो स्ट्रगल्स की एयर आएगी वो आपसे टकराएगी, सरपास करेगी और आगे पीछे जाके वो आपको लाइफ में और आगे बढ़ने में हेल्प करेगी। लेकिन कहीं अगर आपने इंडियन ट्रेन की तरह एक बहुत ही फ्लैट, यानी कि जिसे हम कह सकते हैं अक्खड़ एटीट्यूड रखा कि नो आई एम द ओनली बॉस, आई एम द ओनली किंग, इस तरह का एटीट्यूड रखा, तो आप लाइफ में आगे तो बढ़ेगी लेकिन जब स्ट्रगल्स नाम की एयर आपके सामने आएगी, आपसे टकराएगी, तो वो आपको, आपकी स्पीड को, आपके करियर ग्रोथ को काफी हद तक रोक देगी और आप लाइफ में कहीं बस थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज करके अपनी लाइफ को बिता पाएंगे। सिंपल सा मैसेज था इस स्टोरी से कि एक पॉजिटिव एटीट्यूड, हर बात मेरी पॉजिटिव एटीट्यूड की तरफ रहेगी, क्योंकि मैं ऐसा पर्सनली बिलीव करता हूं पॉजिटिव एटीट्यूड प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन अवर लाइफ। तुमने चाहा ही नहीं तो तुम बदल सकते थे, आसमान की बुलंदियों को छू सकते थे, तुम तो ठहरे रहे एक झील के पानी की तरह, दरिया बनकर बहते तो कहां से कहां पहुंच सकते थे। आप लोगों से एक और बात करना मैं यहां पर चाहूंगा, अक्सर इंडिया के अंदर हम लोगों के साथ क्या प्रॉब्लम रहती है, हम जो स्टूडेंट्स हैं, मैं भी आपकी तरह एक नॉर्मल एवरेज कॉलेज से पास आउट हूँ, एक स्टूडेंट हूँ आपकी तरह, मुझे एक फाइव और एक अच्छी रिनाउंड यूनिवर्सिटी में पढ़ने का मौका अपनी चाइल्डहुड एज में नहीं मिल पाया, तो अक्सर मेरे दिमाग में उस समय एक थॉट आया करती थी, IIMs, IITs, MIT, ICFI, सिम्बायोसिस, जितने भी रिनाउंड इंस्टीट्यूशन है जो अलग अलग रैंकिंग्स हैं इनकी हर इंस्टीट्यूशन की, कि यहाँ पर जो स्टूडेंट्स पढ़ते होंगे डेफिनेटली दे फ्लॉरिश इन देयर लाइफ। एक छोटी सी बात करता हूँ, 2008 में मुझे लगता है कि आप उस समय काफी छोटे हो गए, लेकिन शायद ये नॉलेज आपको होगी, 2008 में से बड़े बड़ी कंट्रीज के बड़े बड़े बैंक्स, बड़े बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस पूरी तरह से उनकी जो पोजीशन थी क्रैश हो गई। एक फेमस एचआर एजेंसी, वर्ल्ड की एक फेमस एचआर एजेंसी, उन्होंने इस सिचुएशन के ऊपर एक सर्वे किया, बिहेवियरल सर्वे, और उस सर्वे में उन्होंने बहुत सारे कंक्लूजंस ड्रॉ करे। जो मेजर कंक्लूजन उन्होंने ड्रॉ किया कि जो जितने भी ये टॉप नॉच इंस्टीट्यूशंस थे, यानी कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, फाइनेंशियल कंपनीज, बैंक्स, इंश्योरेंस कंपनीज, जो पूरी तरह से क्रैश हो गए थे, इन कंपनीज के सीईओस, सीएफओस और जितने भी टॉप लीडरशिप पोजीशंस थी, वहां पर IIMs, IITs, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और वर्ल्ड के जो रेनाउंड यूनिवर्सिटीज हैं, वहां के पास आउट एलुमनाइज स्टूडेंट्स बैठे थे उन टॉप पोजीशंस पर। तो जब सर्वे किया गया तो कंक्लूजन ड्रॉ के इनको अपने बीबीए, एमबीए, बीटेक, एमटेक जितने भी कोर्सेज ये कर यहां तक पहुंचे थे, उन कोर्सेज में क्या इन स्टूडेंट्स को मार्केटिंग की सेगमेंटेशन, टारगेटिंग, पोजिशनिंग नाम की जो स्ट्रेटेजी है वो नहीं सिखाई गई थी? क्या इन स्टूडेंट्स को क्वांटिटेटिव एप्लीकेशंस के अंदर टाइम सीरीज और रिग्रेशन टेक्निक से कैसे फ्यूचर को फोरकास्ट करना है, क्या ये नहीं सिखाया गया था? क्या इन स्टूडेंट्स को फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर कैपिटल बस्टिंग और वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट का बैलेंस कैसे बनाना है, क्या इनको ये नहीं टीच किया गया था? उनको ये सब कुछ पढ़ाया गया था, केस स्टडी टेक्निक से पढ़ाया गया था, एक्सीलेंट लेवल तक टीच किया गया था। तो प्रॉब्लम कहां आई? उस एचआर एजेंसी, जो रेटिंग एजेंसी थी, उन्होंने फाइनली जब इस सर्वे का रिजल्ट ड्रॉ किया, एक ही प्रॉब्लम उन्होंने वहां पर सबसे ज्यादा मेंशन करी, एटीट्यूड, कि वहां जितने भी टॉप लीडरशिप पोजीशन पर जितने भी लोग थे, कहीं ना कहीं एक एटीट्यूड था कि हम तो वर्ल्ड की टॉप कंपनीज में काम कर रहे हैं, वर्ल्ड के टॉप इंस्टीट्यूशंस के पास आउट हैं, तो हमारी पोजीशन के साथ कभी भी किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता। और ये एटीट्यूड का जो ईगो फैक्टर था, कहीं ना कहीं एक मेजर फैक्टर बना। हालांकि इसके अलावा बहुत सारे टेक्निकल, फाइनेंशियल रीजंस थे उस क्रैश के पीछे, लेकिन एटीट्यूड की बात करें, बिहेवियरल सर्वे की बात करें, तो एटीट्यूड उसमें एक बहुत बड़ा रीजन निकल कर आया था। तो आप लोगों से एक छोटी सी बात कहूंगा, तुम चलो तो दीप क्या, सूरज हजारों जल पड़े, हिमगिरी की बात क्या है, सागर सरीखे जल पड़े। बचपन में जब छोटा होता था, स्कूल में जाते थे, हमारी टीचर शूज पॉलिश
कि शूज पूरी तरह से पॉलिश किए गए या नहीं किए गए अच्छी तरीके से, वो बहुत चेक करते थे स्ट्रिक्टली। और काफी हद तक मैं 5-7 सालों तक इस प्रॉब्लम को फेस करता रहा कि मुझे हमेशा इस रैंकिंग के अंदर, जो शूज पॉलिश के लिए भी हमारे अलग से मार्क्स मिला करते थे, उस मार्क्स में मैं हमेशा लोवेस्ट रहता था क्लास के अंदर। हर बार मैंने कोशिश करी कि जो शूज पॉलिश की क्रीम रहती है, पॉलिश क्रीम जो रहती है, उसकी क्वांटिटी को मैं बढ़ा बढ़ाकर अच्छे से शूज को पॉलिश करूं, ताकि मुझे कल क्लास के बाहर ना खड़ा होना पड़े और एक अच्छा रैंक, एक अच्छे मार्क्स मिल सके। लेकिन मेरी सारी जो एफर्ट्स थे वो हमेशा फेल हुए। एक दिन मैं बहुत निराश था, उदास था, मेरे फादर ने मुझसे बात करी। मैं अपनी लाइफ की रियल स्टोरी बता रहा हूँ, जैसे मैंने कहा था मैं कुछ एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, कोई बहुत ज्यादा बुकिश या बहुत ज्यादा मोटिवेशनल थ्योरीज मैं आपसे नहीं बात करने वाला। मैंने अपने फादर से एक दिन बात करी कि फादर मेरे साथ क्या प्रॉब्लम है कि पढ़ाई में बहुत सही चल रहा हूँ, अकेडमिक्स में ठीक है, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज में ठीक है, लेकिन जो डिसिप्लिनरी फैक्टर के अंदर एक शूज पॉलिश नाम का कॉम्पोनेंट है, मैं हमेशा उसमें लैक करता हूँ। मेरे फादर ने कहा ओके, जब कल स्कूल मॉर्निंग में जाते हुए शूज पॉलिश करो, लेट मी नो। अगले दिन मॉर्निंग में मैंने अपने फादर को इंप्रेस करने के लिए शूज पॉलिश क्रीम सब अपने पास रखा, और बहुत सारी पॉलिश की जो क्रीम थी अनदर डेज के कंपेरेटिवली बहुत सारी क्वांटिटी उस क्रीम की ली और शूज को पॉलिश करने लगा। मुझे लगा था कि आज मुझे अपना मनचाहा रिजल्ट मिलेगा। मेरे फादर ने उस समय मुझे रोका, उन्होंने कहा आशु दूसरे शू को लो, बहुत थोड़ी सी पॉलिश की क्रीम लो, और जितने टाइम तक पहले शू को आपने पॉलिश किया है, इससे 3 गुना टाइम तक दूसरे शू को पॉलिश करो। ये मैं अजीब सी बात आप लोगों के साथ क्यों शेयर कर रहा हूं, वो पहला दिन था जब मैंने अपने फादर की सिखाई हुई इस बात पर जब अपने शू, दूसरे शू को ज्यादा देर तक पॉलिश किया, उसकी जो शाइनिंग थी उस दूसरे शू के कंपेरेटिवली, जिसको मैंने ज्यादा पॉलिश क्रीम यूज करते हुए पॉलिश किया था, कि कंपेरेटिवली बहुत ज्यादा। तो मैं समझ नहीं पाया कि इस बात का मतलब क्या है, मेरे फादर मुझे यहाँ पर क्या बताना चाह रहे हैं। मैंने अपने फादर से पूछा कि आप इस बात से क्या बताना चाह रहे हैं। वो बोले शूज पर कितनी पॉलिश की क्रीम आप क्वांटिटी कर रहे हैं। सीधा सा मतलब था उस बात का, जो आप जाकर समझ में आता है कि लाइफ में बहुत सारे लोग इस चीज की कंप्लेंट करते हैं, मेरे फादर ने मुझे बहुत सारे रिसोर्सेज प्रोवाइड नहीं करे, मैं बहुत अच्छे कॉलेजेस और अच्छे स्कूल्स में नहीं जा पाया, मेरे पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं है, मैं स्टार्टअप करना चाह रहा हूँ, कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहा हूँ, लेकिन मेरे फादर, मेरे पेरेंट्स मुझे प्रोवाइड नहीं कर रहे असिस्टेंस। माय डियर फ्रेंड्स, रिसोर्सेज कम हो या ज्यादा, इतना ज्यादा मायने नहीं रखेगा जितना ये मायने रखेगा कि आपने अपने शूज को पॉलिश कितनी देर तक करा है। कहने का मतलब है आपने अपनी स्किल्स को, अपने एट्रीब्यूट्स को, अपने एटीट्यूड को, अपनी जितने भी कैपेबिलिटीज और टैलेंट्स आप होल्ड करते हैं, उनको कितना शार्पन किया, कितनी देर तक रगड़ा खाया है। लाइफ में रिसोर्सेज कम या ज्यादा हो चलता रहेगा, लेकिन आप अपनी स्किल्स, अपने टैलेंट पे अगर कॉन्फिडेंस रखेंगे, तो आप लाइफ में कभी भी सक्सेसफुल होने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा। गंगा नदी जब गंगोत्री से निकलती है, जब अपने ओरिजिनल प्लेस से निकलती है, वहां पर अगर आप कभी विजिट करने का मौका मिले, देखिएगा एक छोटा सा फव्वारा, एक छोटा सा फाउंटेन है जो पहाड़ों में से निकलता है, जिसे बड़ी आसानी से रोका भी जा सकता है अगर 10-12 बंदे कोशिश करें। लेकिन वही गंगा जब अपने फाइनली ओशन, महासागर के अंदर जाकर गिरती है, कहा जाता है वहां उसकी डेप्थ को और उसकी विड्थ को मेजर करना भी आसान काम नहीं है। कहने का मतलब है आप कहां से शुरुआत करते हैं, ये इतना मायने नहीं रखेगा जितना ये मायने रखेगा कि आप अपनी डेस्टिनेशन तक कैसे, किस रूप में और किन हालातों से गुजरते हुए पहुंचते हैं। तो बिल्कुल उस बॉलीवुड की मूवी, वो यहां पर याद आ रही है मुझे, एक मूवी बॉलीवुड की 90s के टाइम की, नाम यहां पर मैं मेंशन नहीं कर रहा हूं इंटेंशनली। उस मूवी के अंदर जो स्टार है, जो बॉलीवुड स्टार है, बहुत ही फेमस बॉलीवुड स्टार है, वो एक रिलीजियस प्लेस पर खड़े हैं, फिजिकली चैलेंज्ड, वो वहां पर फिजिकली चैलेंज्ड है, वो जो करेक्टर रोल उन्होंने प्ले किया है, वो एक रिलीजियस प्लेस पर उस मूवी में खड़े होते हैं और कहते हैं, गॉड से कंप्लेंट करते हुए कहते हैं, गॉड तुमने मुझे बचपन से ये फिजिकली चैलेंज्ड बनाया, इसका क्या रीजन है, और इसकी वजह से मैं अपने लाइफ के जो गोल है उसको अचीव नहीं कर पाया। थोड़ी ही देर में उस रिलीजियस प्लेस पे एक सेकेंड पर्सन एंटर करता है, वो सेकेंड पर्सन दोनों ही पैरों से, दोनों ही टांगों से चैलेंज्ड है, यानी कि उसके दोनों ही लेग्स नहीं काम करती है, और वो क्रॉल करता हुआ अंदर आता है, गॉड को थैंक्स करता है इस लाइफ के लिए और अपने एग्जिस्टेंस के लिए।
वो जो बॉलीवुड स्टार है वो वहां पर खड़े होकर इस बात को देख रहा था, इस पूरी पिक्चर इस सीन को देख रहा था, और थोड़ी देर के बाद वो गॉड की तरफ दोबारा से देखते हुए कहता है थैंक यू वेरी मच कि एटलीस्ट आपने मुझे एक टांग एक पैर तो दिया है, मैं अपनी लाइफ में अब कुछ अच्छा कर जाऊंगा। ये सिंपल साइज स्टोरी से भी मैं क्या बात करना चाह रहा हूं, ये बॉलीवुड की स्टोरी से ये बिल्कुल मैटर नहीं करेगा। पैरालंपिक्स इन दिनों टोक्यो के अंदर चल रहे हैं, वहां पर बहुत सारे फिजिकली चैलेंज जो लोग हैं अलग अलग कंट्रीज के वहां पर गोल्ड मेडल सिल्वर मेडल्स के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। तो अगर एक फिजिकली चैलेंज मेंटली चैलेंज इंसान अगर अपनी लाइफ में अपनी अनदर कैपेबिलिटीज की वजह से बहुत कुछ सक्सेसफुली बहुत कुछ अचीव कर सकता है, तो हम एक प्योर ह्यूमन बींग है, पूरी तरह से फिट एंड फाइन है, हेल्थ है, पैसा है, रिसोर्सेज है, फैमिली है, रूफ है, सब कुछ हमें मिला हुआ है, हम अपनी लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन हमें यह ध्यान रखना होगा कि हमें ताजमहल के उन पत्थरों की तरह बनना है जो बेस का काम करते हैं। यहां ताजमहल का मैं जिक्र क्यों कर रहा हूं, वर्ल्ड के 7 wonders में से एक माना जाता है। हम ताजमहल देखने जाते हैं, आप में से काफी लोगों ने ताजमहल देखा होगा, हम ताजमहल देखने जाते हैं, ताजमहल में दो तरह के स्टोन्स दो तरह के पत्थर के टुकड़े यूज किए गए हैं। एक व्हाइट मार्बल जिसे हम देखकर ऊपरी सतह पर जो मार्बल है जिसे हम सब देखकर कहते हैं वाह गया, जिसे कोई नहीं देखता, जो ताजमहल के बेस के अंदर नींव के अंदर उसके फाउंडेशन के अंदर रखे गए हैं। ये वो स्टोन्स हैं, ये वो मार्बल्स हैं जिन्होंने पूरे के पूरे ताजमहल को होल्ड करके रखा हुआ है। लेकिन उनकी कोई ब्यूटिफिकेशन की कोई तारीफ नहीं करता, उनके बारे में कोई बात भी नहीं करता। आपकी लाइफ में व्हाइट मार्बल सक्सेस प्रोफेशन करियर ग्रोथ ये सब चीजें बहुत आएगी जिन्हें दुनिया देखकर कहेगी वाओ यू हैव अचीव्ड अ लॉट। लेकिन आपकी लाइफ के जो फाउंडेशन है वो हर इंसान के लिए अलग हो सकते हैं, आपके पेरेंट्स आपके टीचर्स आप खुद आपकी स्किल्स आपके टैलेंट कोई भी आपकी लाइफ का जो फाउंडेशन है हमें उसको बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि लाइफ में जो वो व्हाइट मार्बल्स जो आपकी लाइफ के हो गए वो उन फाउंडेशन स्टोन्स के ऊपर ही कहीं ना कहीं टिके हो गए। और अगर आपने उन फाउंडेशन स्टोन्स को इग्नोर किया तो आपकी जो व्हाइट मार्बल्स की ताजमहल की जो व्हाइट मार्बल्स की ब्यूटी है उसका कोई मायने उसके कोई मायने नहीं रह जाएगा। एक बात आप लोगों के लिए कहूंगा, वो खुद ही जान जाते हैं ऊंचाइयां आसमानों की, परिंदों को तालीम नहीं दी जाती कैसे उड़ानों की। आप अपनी जिंदगी के खुद ही डिजाइनर है, खुद ही क्रिएटर है। जिंदगी कांटों भरा सफर है, हौसले इसकी पहचान है, मंजिलें तो नई पीढ़ी खुद पालेगी, नेक रास्ता दिखाना हमारा काम है। थोड़ा सा एटीट्यूड से हटके, क्योंकि मुझे 1 hour का स्लॉट दिया गया है, ऑलरेडी अप्रोक्सीमेटली 40 minutes हैज पास्ड। थोड़ा सा जो मैंने शुरुआत में बात करी थी कि एटीट्यूड के साथ साथ मैं थोड़ा सा प्रोफेशनलिज्म के बारे में भी आपसे बात करूंगा, क्योंकि आज से 2 साल के बाद जब आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड में एंटर करेंगे, आप अपने स्टार्टअप्स करेंगे, आप अपनी एप्स डिजाइन करेंगे, आप अलग अलग फील्ड्स में जाके जब अपना काम करेंगे तो वहां पर एक प्रोफेशनल स्किल होना आपके अंदर बहुत जरूरी है। 1980s का टाइम है जब मेरे फादर ने गवर्नमेंट जॉब ज्वाइन करी थी एंड हिज सैलरी एट दैट टाइम वॉज 72 rupees 60 paisa। आपने से काफी लोगों को जानकर ये हैरानी होगी, उनकी मंथली सैलरी 72 rupees 60 paisa थी 1980s के टाइम में। ये वो टाइम था जब अगर आपकी फैमिली इनकम 10 रुपीस के मल्टीपल्स में हो 20, 30, 40, 50 तो आप एक अच्छी लाइफ बिता लेते हैं। 1990s इस 10 के अंदर एक ऐड होती है 0 और वो बन जाता है 100। 2010 ईयर्स के बाद एक 0 और ऐड होती है, वो अमाउंट बनती है 1000। 2010 एक और 0 ऐड होती है और अमाउंट बनती है 10,000। कहने का मतलब है अगर 2010 में अगर किसी की फैमिली इनकम 10,000 के मल्टीपल्स में थी तो 70,000, 60,000, 50,000 तो एक ठीक ठाक लाइफ हम बिता सकते थे। माय डियर फ्रेंड्स, 2020 अभी पास हुआ है, कोरोना तो खैर किसी ने प्रिडिक्ट नहीं किया था, लेकिन ये मैं श्योर बता दूं दिल्ली एनसीआर के अंदर मैं इस समय बैठा हूं, यहां अगर आज के टाइम में आपकी एक फैमिली इनकम 1 lakh rupees के मल्टीपल में अप्रोक्सीमेटली 2 lakh, 2.5 lakh अगर इतनी नहीं है तो आपके लिए बेसिक नेसेसिटीज तो ठीक है सेटिस्फाई कर पाएंगे, लेकिन एक मिडिल क्लास लाइफ तक सरवाइव कर पाना आपके लिए काफी मुश्किल हो जाएगा। अब इस बात से एक और मैसेज यहां पर निकल के आ रहा है जो मैं देना चाह रहा हूं। 2030 वो टाइम होगा जब आप अपनी फैमिली स्टार्ट कर रहे होगे, ये वो टाइम होगा जब 23 में आप अपनी MBA पास करके 5-7 साल का एक्सपीरियंस गेन कर चुके होगे, यानी मिडिल लेवल पोजीशंस तक आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर पहुंच चुके होगे। अगर उस समय इस ट्रेंड को देखें और अगर आपके फैमिली इनकम उस समय 10 लाख रुपीस के मल्टीपल में नहीं होती तो आपके लिए सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा। आप में से काफी शायद लोग जो है वो मेरी बात से एग्री ना करें, सर व्हाट आर यू टॉकिंग, आफ्टर 9 years फैमिली इनकम शुड बी इन मल्टी
principles of 10 lakh rupees. आप ये वही लोग हैं जिनको ये बात जानकर भी हैरानी हुई होगी कि 1980s में मेरे फादर की 72 रुपीस इनकम थी और हम 7 मेंबर्स की जो फैमिली है एक अच्छी लाइफ वहां पर बिता पा रहे थे. बिल्कुल ऐसा ही था और यही ट्रेंड आप 2030 में भी देखेंगे. तो अब इस बात से मैं एक बात कहना चाह रहा हूं, क्या आपने अपने आप को, अपने स्किल्स को, अपने टैलेंट को, अपने स्टैमिना को, अपनी कैपेबिलिटी को क्या इतना शार्प करना अभी से शुरू कर दिया है कि आप उस समय तक उस लेवल तक पहुंच पाए? और अगर आपने नहीं किया तो ये आपके लिए एक शॉकिंग बात है और ऐसे में आपको अभी से अपनी तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, अदरवाइज आपके लिए सरवाइव करना मुश्किल होगा. 91 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन कॉन्सेप्ट, एलपीजी कॉन्सेप्ट लॉन्च किया था. तो उसके बाद से पूरे इंडिया की जो इकोनॉमिकल फैक्टर है, जो यहाँ का लाइफ स्टाइल है, पूरी तरह से बदल गया. ये वो टाइम था जब हम फ्राइडे को DD1 दूरदर्शन चैनल पर फ्राइडे को रात को 8:30-8:30 बजे चित्रहार नाम का एक प्रोग्राम आया करता था और पूरी फैमिली, पूरे जो मोहल्ले के लोग है वो एक घर जहां पर कलर टीवी होता था वहां इकट्ठे हो जाते थे कि एक हफ्ते के बाद 4-5 गाने देखने को मिलेंगे. आप इमेजिन कर सकते हैं कि आज से 30 साल पहले हम लोग इस लाइफ से गुजर रहे थे और आज आपकी क्या लाइफ है? आपके पास आईपैड है, आईपॉड्स है, आईफोन्स है, यूट्यूब है, हजारों एप्स है. मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि हमने बहुत स्ट्रगल का टाइम देखा है और आप तो बहुत प्रिविलेज है. नहीं, मैं सिर्फ ये बात कहना चाह रहा हूं, हर छोटी से छोटी चीज की कीमत पहचानी. अगर आज आपके पास ये रिसोर्सेज है तो इन रिसोर्सेज से आप अपने लाइफ के लिए, अपने फ्यूचर के लिए क्या नया क्रिएट कर सकते हैं जिससे आप सक्सेसफुल पर्सन बन पाए, वो प्लान करना शुरू करिए बजाय कि अपने टाइम को, अपने एफर्ट्स को, अपनी स्टैमिना को वेस्ट करने के. एक नोएडा के अंदर एक छोटी सी स्टोरी बताता हूँ जो आप MBA स्टूडेंट्स के लिए खासतौर पर बहुत ज्यादा जरूरी है. नोएडा में मैं, जैसे मेरी जो वर्क प्लेस है वो नोएडा में है और मैं दिल्ली में रिजाइड करता हूँ. मेरा घर जो है दिल्ली के अंदर है, नॉर्थ दिल्ली में. तो मैं एक बार अपने घर से ऑफिस की तरफ नोएडा की तरफ जा रहा था और दिल्ली नोएडा का, मेरे ख्याल से आप में से अगर कुछ लोग नॉर्थ इंडिया, दिल्ली NCR से बिलोंग करते हैं तो यहाँ के ट्रैफिक के बारे में तो बहुत अच्छे से आप जानते होंगे, वर्स्ट ट्रैफिक ऑफ द वर्ल्ड. तो एक बार मैं ट्रैफिक से गुजर रहा था, रेड लाइट पे मैंने अपनी गाड़ी को ब्रेक लगाया और एक 6-7 साल का, मेरे ख्याल से 6-7 साल उस बच्चे की एज होगी, एक 6-7 साल का लड़का भागता हुआ मेरे पास आया. उसके हाथ में बहुत सारे डिजाइनर बैलून्स थे, डिजाइनर बैलून्स जो अलग अलग शेप्स के बैलून्स होते हैं, बड़े बड़े बैलून्स. वो लेकर मेरे पास अचानक से आता है, वो कहता है सर बैलून्स बाय कर लीजिए. मैं बोला कितने का बैलून है? तो उसने रेड लाइट की तरफ देखा, रेड लाइट वॉज फ्लैशिंग 70 seconds. उसने देखा 70 seconds का टाइम है. उसने रेट जो मुझे प्राइस जो कोट किया, ही सेड 140 रुपीस पर बैलून. मैं बोला नहीं नहीं नहीं, आई नो द होलसेल प्राइस ऑफ दीज आइटम्स, सो दिस इज टू मच, आई डोंट वांट टू बाय. तो वो बच्चा दोबारा रेड लाइट की तरफ देखते हैं, नाउ इट वाज 45 seconds. वो कहते हैं सर आपके लिए स्पेशल डिस्काउंट दे रहा हूं मैं, आपकी गाड़ी भी ऑल्टो है, आप लग नहीं रहा कि बहुत ज्यादा हाई फाई फैमिली से है, तो ऐसे में सर आपके लिए एक स्पेशल प्राइस मैं कोट कर रहा हूं, यहां पर 100 रुपीस में ये बैलून ले जाएगी. मैं बोला इट इज टू मच, आई डोंट वांट टू बाय. अब बच्चा दोबारा से रेड लाइट की तरफ देखता है, रेड लाइट 10-9 की तरफ बढ़ रही थी सेकंड्स की तरफ. वो कहते हैं फाइनल प्राइस दे रहा हूं 60 रुपीज, इफ यू वांट टू बाय इट्स ओके, अदरवाइज नो इश्यूज. मैं बोला नो आई डोंट वांट टू बाय. लास्ट में जब 3, 2, और 1 second तक आती है और मैं अपनी गाड़ी का इग्निशन स्टार्ट कर रहा था, उसी समय वो बच्चा अचानक से चिल्लाते हुए बोलता है सर 30 रुपीज. अब मैंने वो बैलून वहां उस बच्चे से परचेज किया, बाय किया या नहीं किया वो एक अलग मैटर है, लेकिन मैं पूरे रास्ते ये सोचता रहा कि एक 6-7 साल का बच्चा जिसने BBA, MBA, BCom, MCom, कोई बहुत बड़ी अच्छी यूनिवर्सिटी से कोई बहुत बड़े बड़े कोर्सेज नहीं करे हैं, अगर वो प्राइसिंग स्ट्रैटेजीज, आपकी मार्केटिंग के अंदर एक प्राइसिंग स्ट्रैटेजी टॉपिक रहेगा जिसमें आप स्कीपिंग स्ट्रैटेजीज, स्कीमिंग स्ट्रैटेजीज, बहुत सारे ऐसे स्ट्रैटेजीज पढ़ेंगे, आपके रेप्यूटेड प्रोफेसर आपको, फैकल्टी मेंबर्स आपको टीच करेंगे, वो बच्चा जिसने ये सब चीजें नहीं पढ़ी है अगर वो इस तरह की प्राइसिंग स्ट्रैटेजीज यूज कर सकता है, एक ट्रू प्रोफेशनल अप्रोच रख सकता है, तो मुझे लगता है हमें बहुत कुछ सीखने की जरूरत है. गर्ल्स, जितने भी फीमेल स्टूडेंट्स हैं उनको एक बात हंसी मजाक में कहूंगा, हम गोलगप्पे वाले के पास जब भी जाते हैं तो वह गोलगप्पे वाले के पास आसपास देखिएगा 10-12 कस्टमर खड़े होते हैं. कोई कस्टमर, किसी कस्टमर की डिमांड है सर मुझे सूजी का गोलगप्पा चाहिए, किसी कस्टमर की डिमांड है सर मुझे आटे का गोलगप्पा चाहिए, किसी का कहना है सर मुझे भल्ले पैक कर दीजिए, कोई कह रहा है कि मेरे ये कितना अमाउंट हुआ मुझसे पैसे ले लीजिए. अलग अलग कस्टमर, अलग अलग डिमांड्स. एक ट्रूली प्रोफेशनल जो गोलगप्पे वाला होगा वो कभी भी अपने इस प्रोफेशन में किसी भी तरह की गलती नहीं करेगा. एक न्यूज़पेपर होकर जिसे 25 पैसे एक न्यूज़पेपर की डिलीवरी के लिए सुबह मिलते हैं, सुबह 4 बजे खड़े होके 100 घरों के अंदर
किसी घर में उसे इंग्लिश न्यूज़पेपर डिलीवर करना है, किसी में हिंदी न्यूज़पेपर, इंग्लिश में भी ये वाला, हिंदी में ये वाला, मंडे को ये, ट्यूसडे को ये, बहुत सारे कस्टमर्स की ऐसी भी रिक्वायरमेंट होती है। अगर वो न्यूज़पेपर होकर अगर अपने प्रोफेशन में ये गलती नहीं करता, सिर्फ उस 25 पैसे पर न्यूज़पेपर के लिए जिसका कॉइन भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाना बंद कर दिया है, तो माय डियर फ्रेंड्स हमें बहुत कुछ सीखने की जरूरत है। देखना है अगर अपनी उड़ान को तो पहले ऊंचा करो अपने आसमान को। छोटी छोटी चीजों की वैल्यू करना सीखिए लाइफ के अंदर। रामायण का एक छोटा सा प्रसंग ले रहा हूं मैं यहाँ पर, किसी के रिलीजियस सेंटीमेंट्स को हर्ट करना मेरा बिल्कुल भी पर्पस नहीं है। अगेन मेरा पर्पस सिर्फ एक मैसेज डिलीवर करना है, वो मैसेज मैं आपको डिलीवर करूंगा। रामायण के अंदर एक प्रसंग आता है, राम जी जब शबरी के पास जाते हैं, वहां पर शबरी जी क्योंकि उनके लिए कुछ खाने का लाना चाहती है, वो जंगल से उनके लिए बहुत सारे फल लेकर आती। राम जी को कोई कड़वा फल ना खाने को मिल जाए, शबरी एक एक बेर को, एक एक फल को अपने मुंह से चखकर राम जी को देती है। राम जी प्यार के, प्रेम के भूखे हैं और बड़े प्यार से वो शबरी के वो जूठे बेर लेते हैं और उनको खाते हैं। बीच बीच में वो जो बेर थे, वो लक्ष्मण जी जो उनके पीछे खड़े थे, वो उनको भी देते हैं कि लक्ष्मण तुम भी इन्हें चखो। लक्ष्मण जी राम जी की तरफ, प्रेम की तरफ ना देखते हुए वो ये देखते हैं कि ये सभी फल झूठे हैं। अब वो कहते हैं कि राम भैया को मना करे तो मुश्किल है, तो वो क्या करते हैं, सबकी नजरें बचाते हुए उन बेर फलों में से कुछ फल पीछे की तरफ उछाल देते हैं। ये वाल्मीकि रामायण आप पढ़िएगा, उसके अंदर ये प्रसंग आता है जो मैं यहाँ पर मेंशन कर रहा हूं। अब कहानी के एंड में जाते हैं, जब रावण के साथ युद्ध चल रहा था और लक्ष्मण जी जब मूर्छित हो जाते हैं, बेहोश हो जाते हैं, तो वहां पर एक वैद्य के द्वारा कहा गया कि संजीवनी बूटी से इन्हें बचाया जा सकता है। वो हनुमान जी पूरा पहाड़ लेकर आते हैं, संजीवनी बूटी से लक्ष्मण जी के प्राण बचाए जाते हैं। रामायण के अंदर ये भी लिखा गया है, वो संजीवनी बूटी उन्हीं बेरों के बीजों से बनी थी जो लक्ष्मण जी ने पीछे की तरफ फेंक दिए थे। यहाँ पर साइंस का लॉजिक, एग्रीकल्चर का लॉजिक मैं एक्सप्लेन शायद ना कर पाऊं कि बेरों के बीच से वो संजीवनी बूटी, लेकिन मैं अपने रिलीजियस जो हमारे ग्रंथ है उनकी बहुत इज्जत करते हुए ये बात कहूंगा कि उन ग्रंथों के अंदर ये लिखा हुआ है कि उन बेरों के बीजों से वो संजीवनी बूटी बनी थी जिन्होंने लक्ष्मण जी की जान बचाई थी। लाइफ में किसी भी चीज को अंडर एस्टिमेट नहीं किया जा सकता। मेरा एक बहुत ही क्लोज फ्रेंड MBA टाइम से USA के अंदर एक अच्छी कंपनी में, एक अच्छी IT फील्ड के अंदर जॉब कर रहा है, उसका आज से 3-4 साल पहले मेरे पास कॉल आता है, माय डियर फ्रेंड आशु नेबर आया ठीक है, मैं या कंपनी के किसी ऑफिशियल असाइनमेंट के अंदर पूरी तरह से स्टक हूं, फंसा हुआ हूं, कैन यू हेल्प मी। मैं बोला बताइए क्या करना है। वो बोले कि आप लुधियाना जा सकते हैं दिल्ली से ट्रेवल करके और मेरे पेरेंट्स को लुक आफ्टर देख सकते हैं, क्या प्रॉब्लम है। मैं अगले ही दिन मॉर्निंग में दिल्ली से लुधियाना की तरफ निकलता हूं, उनके पेरेंट्स के मेडिकल टेस्ट, मेडिकल जो भी मेडिसिन है, जो भी डॉक्टर की ट्रीटमेंट्स है, वो सब करवा के 2 दिन के बाद वहां से वापस आता हूं और फ्रेंड को कॉल कर देता हूं, एवरीथिंग इज फाइन। इस बात को अभी 1 हफ्ता भी नहीं बीता था, मॉर्निंग 4 o'clock मेरे उस USA के फ्रेंड का दोबारा से कॉल आता है और वो कहता है बड़े ही वॉज क्राइंग एट दैट टाइम, और मैं आइडिया लगा पा रहा था कि वो रो रहा है, तो उसने पहली बात ये बोली, दे आर नो मोर। माय डियर फ्रेंड्स इट वाज अ शॉकिंग मोमेंट फॉर मी, इट वाज अ शॉकिंग एंड क्राइंग मोमेंट फॉर मी। मैं काफी देर तक तो खुद को भी नहीं संभाल पाया कि जिन लोगों से मैं 1 हफ्ता पहले मिलकर आया हूं और दे आर नो मोर इन दिस वर्ल्ड। मैंने अपने फ्रेंड से पूछा, आई एम रियली वेरी सॉरी, उससे कहा आई एम रियली सॉरी फॉर योर लॉस। और उससे भी हैरानी वाली बात मेरे दोस्त ने मुझे कही, कैन यू डू वन मोर हेल्प फॉर मी। मैंने पूछा कि क्या, वो बोला कैन यू गो टू लुधियाना एंड डू द नेसेसरी रिचुअल्स। इट वॉज अ ग्रेट शॉक फॉर मी। आई इंसिस्टेड, आई आस्क्ड हिम व्हाई यू आर नॉट कमिंग, यू शुड, यू मस्ट, इट इज योर प्राइमरी ड्यूटी। अगेन ही मेंशनड बिकॉज ऑफ सम ऑफिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी। इट वॉज अ शॉकिंग मोमेंट फॉर मी। किसी तरह से मैं उस समय लुधियाना गया, मैंने जो भी नेसेसरी रिचुअल्स से अपने जो भी उनके नेबर थे, रिलेटिव्स थे, उनके हेल्प से वहां पर कंप्लीट करे और वहीं से अपने उस फ्रेंड को एक कॉल करके एक बात बोली, छोटी सी बात बोली, एंड एवर सिंस उस बात के बाद से आई हैव नेवर टॉक टू हिम। मैंने एक बात उसे कही, कोई दोस्त है ना रकीब है, तेरा शहर भी कितना अजीब है, मैं किसे कहूं अपना यहां, कौन किसके कितना करीब है। वो जो हिजर था वो जुनून था, वो जो हिजर था वो जुनून था,
ये जो हिजर है ये नसीब है, ये नसीब है, ये नसीब है। और वो दिन था अनफॉर्चुनेटली, उस दोस्त से मैं दोबारा उसके बाद बात नहीं कर पाया। खैर, मैं प्रोफेशनलिज्म के बीच में दोबारा से कुछ ह्यूमन वैल्यूज और कुछ एटीट्यूड से रिलेटेड कुछ एस्पेक्ट्स को कवर करके ले आया, लेकिन मैं दोबारा से अपनी बात पर स्टिक रहूंगा, प्रोफेशनलिज्म के बारे में ही बात करूंगा। अपने आप को किसी भी तरह से अंडर एस्टिमेट मत करिए, एक छोटा सा तिनका भी तलवार का काम कर सकता है। 2012 में इसी तरह का एक लेक्चर मैं एक कॉलेज में डिलीवर कर रहा था, वहां पर मीनू सिंगला नाम की एक लड़की तो मैं उस ग्रेजुएशन कोर्स वहां पर कर रही थी, उसने मुझसे मेरे लेक्चर के बाद एक छोटी सी बात कही कि सर मैं अपना खुद का एक बिजनेस करना चाह रही हूँ। मैं बोला आप ही को प्लान करना होगा कि किस तरह का बिजनेस और कैसे। मैं सिर्फ आप मैं क्योंकि मैं एक बिजनेस कोच नहीं हूं, मैं सिर्फ आपको टाइम टू टाइम मोटिवेट कर सकता हूं कि ताकि आप अपनी लाइफ की जो आपके करियर के रास्ते में जो मुश्किलें आएगी उनसे आप घबराए नहीं। उसने कहा सर मैं एक स्कूल ओपन करना चाह रही हूं लेकिन रिसोर्सेज एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। मैंने कहा कहां से बिलोंग करते हो? उसने कहा जमशेदपुर झारखंड से। तो जब वो जमशेदपुर अपने पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स के बाद जाती है, उसके फादर का एनिमल डेयरी प्रोडक्ट्स जो होते हैं उसका एक छोटा सा बिजनेस था। तो जो फादर का जो तबेला जहां पर वो जो भी एनिमल्स जो रखे जाते हैं बफेलो एक्सेट्रा, तो उस तबेले के एक छोटे से हिस्से में उस लड़की ने एक छोटा सा स्कूल शुरू किया। पहले साल सिर्फ 3 एडमिशंस थे प्राइमरी लेवल तक का स्कूल। और माय डियर फ्रेंड्स, टाइम को देखते हुए बहुत ज्यादा इस बात को, इस स्टोरी को बहुत ज्यादा एग्जीक्यूट नहीं करूंगा, फिर कभी मौका मिला तो आपके साथ डिटेल में शेयर करूंगा। 2012 और 2019, क्योंकि 2020 और 21 तो हम जानते हैं थोड़ा एजुकेशन इंडस्ट्री के लिए बहुत अच्छा नहीं रहा। 2019 में उस स्टूडेंट मीनू सिंगला जमशेदपुर ने अपनी दो ब्रांचेस जमशेदपुर के अंदर स्कूल्स की ओपन करी है और उसका टोटल जो स्टूडेंट्स का एनरोलमेंट है, बिलीव करिएगा एक ट्रू स्टोरी मैं आपको बता रहा हूं, उसका टोटल दोनों स्कूल का जो स्टूडेंट्स का एनरोलमेंट है 150 क्रॉस कर चुका है। अगर 7 साल के अंदर 3 बच्चों से एक स्कूल जो शुरू किया गया था प्राइमरी लेवल का, वो सीबीएसई का एफिलेटेड सीनियर सेकेंडरी स्कूल बन सकता है जहां पर 150 स्टूडेंट्स आज है, तो आप लोग भी अपनी लाइफ में अपने लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। एक बात बस याद रखिए, फिजिक्स का एक रूल है जो हमारी लाइफ पर भी लागू होता है, वर्ल्ड अराउंड अस इज द रिएक्शन ऑफ आवर एक्शंस। आप किसी भी चीज के लिए, किसी भी एटीट्यूड के लिए, किसी भी ह्यूमन बींग के लिए क्या एक्शन प्रिडिक्ट करते हैं, क्या एक्शन आप वहां पर एक्ट करते हैं, उस एक्ट के हिसाब से आपको वर्ल्ड रिएक्ट करेगा। लाइफ में आप 2-व्हीलर ड्राइव करें, राइड करें, आप 4-व्हीलर ड्राइव करें, आप एक एरोप्लेन ड्राइव करें, कुछ भी फ्लाई करें, कुछ भी आप मोटर व्हीकल ड्राइव करते हैं, एक छोटी सी बात यहां पर कह रहा हूं ताकि इसके बाद मैं अपनी बात को यहां पर समाप्त करूंगा। अगर आप एक 4-व्हीलर ड्राइव करते हैं और अगर आप इस इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से है तो जो भी स्टूडेंट्स इस बैकग्राउंड से है वो डेफिनेटली मेरी बात से एग्री करेंगे। सपोज आप एक 4-व्हीलर ड्राइव कर रहे हैं, 0 स्पीड से 20 स्पीड तक पहुंचने में, 0 स्पीड से यानी कि कार एक बिल्कुल 0 स्पीड पर है, वहां से उसको 20 स्पीड तक पहुंचाने में उस मोटर व्हीकल का सबसे ज्यादा तो फ्यूल कंजम्पशन होगा, सबसे ज्यादा उसके जो पार्ट्स है उनका वेयर एंड टियर होगा यानी डेप्रिसिएशन होगा, और सबसे ज्यादा बार आपको गियर भी चेंज करना होगा यानी सबसे ज्यादा बार मेहनत भी करनी होगी, तब भी आप सिर्फ 0 से 20 की स्पीड तक पहुंच पाएंगे। लेकिन कहीं अगर आप अपनी गाड़ी को 45-50 की स्पीड तक ले आए हैं, वहां 50 से आप 80 और 90 की स्पीड को टच करना चाह रहे हैं, मिनिमम फ्यूल की कंजम्पशन होगी, मिनिमम डेप्रिसिएशन होगा गाड़ी के पार्ट्स का, और मिनिमम टाइम्स आपको गियर चेंज करना होगा, क्योंकि 45-50 की स्पीड का मतलब आप ऑलरेडी 4th गियर में ड्राइव कर रहे हैं, अब आपको सिर्फ 5th गियर तक प्लान कर रहा है। ये बात मैं क्या कहना चाह रहा हूं यहां पर, लाइफ में जब आप एमबीए करने के बाद चाहे जॉब करें, चाहे बिजनेस करें, स्टार्टअप करें, कुछ भी करें, 0 से 20 की स्पीड तक पहुंचाने में आपका बहुत ज्यादा फ्यूल कंज्यूम होगा यानी बहुत ज्यादा स्ट्रगल करना होगा, आपका वेयर एंड टियर भी मैक्सिमम होगा इस टाइम में, चाहे वो फिजिकली हो चाहे मेंटली हो, आप एग्जॉस्ट हो जाओगे। सिमिलरली आपको बहुत ज्यादा एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, लेकिन एक बार आप 45 और 50 की स्पीड तक आप अपनी लाइफ में पहुंच जाते हैं, उसके बाद 80, 90 और 100 तक पहुंचने के लिए मिनिमम तो एफर्ट्स डालने होंगे, मिनिमम तो फ्यूल कंज्यूम होगा और मिनिमम वियर एंड टियर होगा। तो माय डियर फ्रेंड्स, इन बातों को याद रखिए और आप अपनी लाइफ में कभी भी स्ट्रगल से, कभी भी किसी भी तरह की मुश्किलों से घबराए नहीं। और लास्ट में मैं सभी स्टूडेंट्स से टाइम, क्योंकि बिल्कुल 1 o'clock तक का टाइम मुझे अलाउ किया गया था एंड इट इज गोइंग टू बी 1 o'clock इन 2 मिनट्स, तो लाइफ में जाते जाते मैं आपको एक छोटी सी बात और कहकर जाऊंगा। कुछ लोग हैं जो वक्त के सांचे में ढल जाते हैं,
कुछ लोग हैं जो वक्त के सांचे में ढल जाते हैं और कुछ लोग हैं जो वक्त के ढांचे को बदल जाते हैं। यहां पर आपके जितने भी डीन, फैकल्टी मेंबर्स और स्टाफ से रिलेटेड जितने भी लोग इस बात को सुन रहे हैं जो यहां पर प्रेजेंट है, मैं आप डियर स्टूडेंट्स आप लोगों से ये बात कहना चाहूंगा, ये वो लोग है जो आपके वक्त का जो आपका जो सांचा है, जो ढांचा है, उसको बदल के रख देंगे। सो ऑलवेज अप्रिशिएट, ऑलवेज pay respect, your respect to all the teachers. And can we have a big round of applause for all the teachers? Please, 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 please. और जाते जाते आखिरी बात जिसके बारे में कंक्लूड करूंगा, प्रतिभा तो हर विद्यार्थी में होती है, जरूरत तो सिर्फ उसे पहचानने की होती है। विषय पढ़ाने के साथ साथ जीवन सिखाना भी जरूरी है, अन्यथा आप लोगों की शिक्षा अधूरी है। जिंदगी किताबों से नहीं समझ से चलती है, कम किताबी ज्ञान वाले अंबानी जिंदल की बड़ी बड़ी कंपनियां चलती है। हम शिक्षकों को स्वयं उदाहरण मानेगी, हमें तो सिर्फ नेक रास्ता दिखाना है। थैंक यू वेरी मच एंड ऑल द बेस्ट टू ईच वन ऑफ यू। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर। मैम आर यू देयर? I'm here. So students, if you have any questions, you can ask. You can write the question in your check box or if you want to ask. देखिए मैम, अगर यूनिवर्सिटी का प्रोटोकॉल अलाउ करता हो, डॉक्टर आनंद सर की परमिशन हो, तो आप चाहे तो मेरा नंबर या कॉन्टेक्ट नंबर भी या ईमेल आईडी भी स्टूडेंट्स के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर इस समय अगर कोई स्टूडेंट्स क्वेश्चंस पुट अप नहीं करना चाह रहे, कंफर्टेबल नहीं है पब्लिक प्लेटफॉर्म पे, सो ऑल स्टूडेंट्स कैन व्हाट्सएप मी, कैन मेल मी एनी काइंड ऑफ करियर प्रॉब्लम, एनी काइंड ऑफ प्रोफेशनल और पर्सनल इश्यूज इफ यू फेस, एंड इफ यू फील दैट आई एम कैपेबल इनफ इवन द 1% ओनली टू हेल्प यू, सो डेफिनेटली यू कैन व्हाट्सएप मी, यू कैन ईमेल मी। सो इफ द प्रोटोकॉल अलाउज, सो दीप्ति मैम कैन शेयर। यस सर। ओके, सो All the best, my dear students. Do your best in your life. My all best wishes. Yes, sir. So I just want to give the vote of thanks. So the session was really impressive and impactful, and it is really a motivational lecture for students as well as for me as well. So first and foremost, I would like to thank to the management of ICFAI University to provide us the conducive environment of learning, which makes the motivational lecture happen. I would further like to thank our Dean Sir, Dr. Anand Bethapuri, for his constant support. I extend my heartfelt thanks to our speaker, Dr. Ashu Jain, for sharing his valuable time and knowledge. I would like to thanks to all the students for their active participation. Thank you very much, sir, for joining us. And it was a great session. Thank you, Deepthi. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. I think now the sir has left the meeting, right? Yes, ma'am. Okay, fine. Rakshanda, you are here? Yes, ma'am. Rakshanda, you can call me once the meeting is, you can leave the meeting now and call me. Everyone, please leave the meeting. Okay, fine, ma'am. Okay, beta. Now close, ma'am? Yes, sir. Praveen, sir, you can end the meeting now. Okay.